हाय एवरीवन। मेरा नाम है सोनी और ये मेरी तीसरी वीडियो है। मैंने 2 वीडियो ऑलरेडी पोस्ट कर चुकी हूँ मैं, और बहुत अच्छा लग रहा है मुझे डालकर। धीरे धीरे मेरी कॉन्फिडेंट लेवल भी थोड़ी हाई हुई है, थोड़ा वीडियो बनाने में भी अच्छा लग रहा है। तो मैं अपनी बालकनी में खड़ी हूँ, जैसा कि आपको दिखाती हूँ मैं। और ये बालकनी से बहुत अच्छा नज़ारा दिखता है। जब सुबह सुबह मैं आती हूँ ना यहाँ पर, बहुत अच्छा लगता है। सुबह सुबह की धूप के नज़ारे और बर्ड्स की चर्पिंग। बर्ड्स आजकल तो बहुत कम हो गए हैं, बर्ड्स सुनाई और दिखाई देने बंद हो गए हैं। बर्ड्स की आवाज़ दिखाई नहीं देती है। आपको पता नहीं सुनाई दे रही है कि नहीं दे रही है, लेकिन बर्ड्स की आवाज़ बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पे पता है डिफरेंट डिफरेंट तरह के बर्ड्स आते हैं जो बहुत अच्छे लगते हैं देखने में। और कल इतना अच्छा मौसम था, सुहाना था, बारिश थी, और आज धूप निकल आई है, बहुत अच्छी धूप निकली है, जिस मौसम अच्छा हो गया है। और कल थोड़ी ठंडी भी थी, और आज जो है थोड़ा मौसम चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा वेदर और कितना अच्छा लग रहा है देखने में। और जो साथ में बर्ड्स की आवाज़ आ रही है ना, वो कानों को बहुत ही अच्छी लग रही है। तो शायद आपको सुनाई दे रहा होगा। दिखा रही हूँ मैं, ये बहुत ही अच्छा लग रहा है, सच में बता रही हूँ। तो ये कॉलोनी भी बहुत अच्छी है, बहुत ही शांत है। इस तरह के झाड़ी वगैरह जो है ना, इसकी वजह से ना बहुत सारे पक्षी आते हैं, बर्ड्स आते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट तरह के होते हैं। तो कभी होगा तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। तो पता नहीं, आज ऐसे ही बस आ गई, कुछ बिना कंटेंट कुछ लिए, कुछ समझ नहीं आया। मुझे लगा कि चलो मैं अपनी बालकनी से अपनी व्यू दिखाती हूँ। तो ये देखकर बहुत अच्छा लग रहा था, तो मैंने आपके साथ भी शेयर किया है। तो अच्छी लगे वीडियो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरीके से मोटिवेट करते रहिएगा मुझे, ताकि मैं और भी वीडियोस अच्छी अच्छी लाती रहूँ और मेरा कॉन्फिडेंस लेवल भी थोड़ा अच्छा हो जाए। तो बाय बाय।